हिचकी आ रही है, शायद कोई मुझे याद कर रहा है। अरे नहीं बुद्धू, हिचकी आने के पीछे ऐसा नहीं है। चलो इसके पीछे के साइंस को समझाता हूँ। जब चेस्ट और पेट को अलग करने वाली मांसपेशी डायफ्राम में किसी रुकावट से सिकुड़न या ऐंठन आती है, तो इससे हमारी वोकल कॉर्ड एपिग्लोटिस को बंद कर देती है, जिससे तेज सांस लेने के लिए हिचकी जैसी आवाज़ आती है। अब आप पूछोगे कि डायफ्राम क्यों सिकुड़ता है, तो इसके पीछे कई कारण हो सकते हैं। जल्दी जल्दी या बहुत ज़्यादा खाना खाना, स्पाइसी या ज़्यादा मसालादार खाना खाने से, कई बार ज़्यादा तेज हंस लेने से या नर्वस फील करने से भी ये बंद हो सकता है। और जब हम पानी पी लेते हैं तो ये बंद एपिग्लोटिस खुल जाता है और हिचकी आना बंद हो जाती है। अब समझ में आया कि हिचकी क्यों आती है। तो आप जिसको याद कर रहे हो उसके पास हिचकी भेजने की बजाय ये वीडियो भेजिए। साथ ही वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।